नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ इन्फिनिक्स हॉट 10 प्ले में या फिर इन्फिनिक्स के किसी भी मोबाइल में आप यहाँ पे साउंड इन्हेंस कैसे कर सकते हैं। यानी कि अगर आप यहाँ पे म्यूज़िक सुन रहे हैं तो आपको एक अलग से साउंड देखने को मिल जाता है, मूवी देख रहे हैं तो मूवी में आपको अलग साउंड देखने को मिलता है, या फिर गेमिंग के लिए आपको अलग साउंड देखने को मिलता है। यहाँ पे इन्हेंस करने की इसलिए ज़रूरत पड़ती है क्योंकि यहाँ पे कई बार होता है कि मूवी आप देखते हैं, डायलॉग्स आपको क्लियर नहीं होते हैं, वर्डिंग्स आपको क्लियर नहीं हो पाती है, या फिर म्यूज़िक के कुछ पार्ट्स होते हैं, इंस्ट्रूमेंट होते हैं, वो आपको क्लियर नहीं सुनाई देते हैं। तो साउंड इन्हेंस करने के लिए आपको यहाँ पे एक एप्लीकेशन दिया जाता है इन्फिनिक्स की तरफ से, TDS साउंड। आप देख सकते हैं DTS साउंड। आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपका ऑफ है, तो यहाँ से आप इसको इनेबल पे क्लिक कर देंगे। यहाँ से जब आप इनेबल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका बाय डिफ़ॉल्ट अगर ये स्मार्ट पे है तो यहाँ पे आप म्यूज़िक सुन रहे हैं तो म्यूज़िक के लिए जब आप इसको क्लिक करके और अपना जो भी ईयरफोन है इंसर्ट करके म्यूज़िक सुनेंगे तो आपको एक अलग से इक्वलाइज़र देखने को मिलेगा। साउंड में आपको एक अलग से चमक देखने को मिलेगी। और अगर यहाँ पे आप मूवी वगैरह देख रहे हैं, वीडियो वगैरह देख रहे हैं तो यहाँ पे आप इस पर क्लिक करके देख सकते हैं। गेमिंग के लिए आप यहाँ पे गेम के लिए कर सकते हैं। और यहाँ पे इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप बास, वोकल, ट्रेबल बूस्ट कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। और यहाँ से स्टेरियो साउंड देख सकते हैं, वाइड करना है, इन फ्रंट करना है या फिर ट्रेडिशनल करना है। तो ये वाइड करेंगे तो आपका जो आपने हेडफोन लगा रखा है, आपके हेडफोन के बाहर भी साउंड जाएगा। इन फ्रंट करेंगे तो आपके हेडफोन के अंदर ही अंदर रहेगा, आसपास घूमेगा। और यहाँ पे ट्रेडिशनल कर देंगे तो बहुत बढ़िया साउंड आएगा। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से सुन के देख लेंगे कि आपको किस टाइप का चाहिए। और बूस्ट करना है तो बूस्ट यहाँ से आप कुछ भी कर सकते हैं, जैसे बास, वोकल बूस्ट करना है या फिर ट्रेबल बूस्ट करना है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे देख लेंगे लगा के और चेक कर लेंगे कि जो आपको सूटेबल है वो आप यहाँ पे सेट कर लेंगे। तो इस टाइप से आप यहाँ पे साउंड इन्हेंस कर सकते हैं अपने फ़ोन की। तो आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।